हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और गाइस JBL GO3। सो गाइस इसका अनबॉक्सिंग होगा आप लोगों के सामने ही अनबॉक्सिंग होगा, कर लिया ऑलरेडी। और इसका बिल वगैरह दिखा रहा हूँ आपको। इसका बिल अभी बहुत है शायद से, बट तो JBL प्लास्टिक बॉक्स, सामान बहुत कुछ बॉक्स में, रेटोलिसन बहुत कुछ मिलेगा बॉक्स के बाहर, ठीक है। और पीछे तो और भी बहुत कुछ मिलेगा। प्राइस देखने के बाद भाई कोई लेगा तो नहीं पता है, बट कम प्राइस है। और साइड में भी कुछ है तो। और फर्स्ट थिंग तो वो देखना पड़ेगा, ओरिजिनल नहीं देगा तो सील ब्रेक ऑलरेडी कर लिया। सर्टिफिकेट रहता है, उतना कुछ बड़ा चीज़ नहीं रहता सील ब्रेक करने के लिए। और पैकेजिंग खोलने में दम पड़ रहा है, मतलब इजी है, मेरा फर्स्ट टाइम है ना। सो ये रहा गाइस, ऐसा करके इसका ओपनिंग है। और ये रहा खींचने के लिए भी मिलता है, अच्छा ही है। और ये रहा हमारा बॉक्स और डॉक्यूमेंटेशन चाहिए थोड़ा। ये रहा इस डॉक्यूमेंटेशन, और बॉक्स के अंदर कुछ है नहीं। सो ये रहा USB वगैरह। सो निकालते हैं और देखते हैं क्या क्या है। पहले ये वाला है प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन, ओके हम नहीं करेंगे। और उसके बाद ये वाला तो मैं पढ़ ही नहीं सकता भाई, मेरा लैंग्वेज ही थोड़ा सा मुश्किल है। क्विक स्टार्ट गाइड है गाइस, बहुत बड़ा है, टाइम हो तो आपको भी पढ़ के देखना। और ये गाइस इसका चार्जिंग केबल जो इसके साथ देता है, अच्छा ही है गाइस, बट ये देखना पड़ेगा। USB टू Type-C केबल है भाई। और केबल का क्वालिटी वगैरह सब कुछ ठीक ठाक ही लग रहा है मुझे। और लास्ट हमारा आता है बॉक्स, जो मेन कंटेंट है हमारा JBL GO3। इसका लुक एंड बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छा लगा, कुछ फीचर्स है इसका, और ग्रिप वगैरह भी ठीक ठाक है। पीछे का ग्रिप भी मस्त है। और कुछ ओरिजिनल होने का कुछ साइन दिखाई दे रहा है मुझे। और ये रहा पकड़ने के लिए, Type-C पोर्ट। और ऊपर वॉल्यूम कंट्रोल्स जो इसका रहता है, नॉर्मल कंट्रोल्स है। पावर ऑफ ऑन एंड ब्लूटूथ पेयर बटन है गाइस, और इसके साथ GO3 का लोगो है। बहुत छोटा एंड मतलब अच्छा है। और ये मैं ऑन करते करने के बाद थोड़ा पेयर भी करके देख लेते हैं। आ गया गाइस, देखिए फर्स्ट टाइम सब कुछ GO3 यार, ओके प्रॉब्लम। स्पेयर करने के बाद इसके अंदर कोई बैटरी इंडिकेटर नहीं है, मतलब कितना बैटरी नहीं दिखा रहा है इधर। उसके बाद उधर भी कोई बैटरी इंडिकेटर नहीं है। जस्ट जब मतलब बैटरी डाउन होता है तो एक रेड LED ब्लिंक करता है, ठीक है। और इनबिल्ट माइक्रोफोन नहीं मिलता तो कॉलिंग में प्रॉब्लम होता है। और ऐप डाउनलोड करके आप देख लेना, ऐप सपोर्ट भी नहीं दे रहा है लोग। आप ऐप सपोर्ट चाहते हो तो आपको नहीं मिलेगा, बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है इधर। बट एक पोर्टेबिलिटी के लिए बोलूँगा भाई, उस लेवल का स्पीकर है। कुछ कंट्रोल्स है, वॉल्यूम अप डाउन और प्ले पॉज नेक्स्ट, सब कुछ फीचर्स जो रहता है, ठीक है। तो बट एक अच्छी बात है, मतलब जब आप कॉलिंग करोगे तो इधर आपको सुनाई देगा, बट आपका मोबाइल का जो MIC स्पीकर है वहाँ से आपका मतलब जो आप बोल रहे हो रिसीव होगा, तो एक ठीक ठाक चीज़ हो जाता है इधर, उतना दिक्कत होता नहीं है। मतलब वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं बोलेंगे, ठीक ठाक ही।
और ऐसे करके आप वॉल्यूम अप डाउन जो चाहे कर सकते हो। ठीक है, आप कुछ गाना वगैरह चला लो इन चीज़ का और आप लगा लो बस।